गधे का बाघ की पत्नी के साथ प्रेम प्रसंग, जंगल की सबसे बड़ी हंसी। लोमड़ी बड़े ही नाटकीय अंदाज में, अरे सुना, जंगल का सबसे बड़ा कांड, गधे और बाघ की पत्नी का गुप्त प्रेम प्रसंग। मैं अपनी आवाज में कह रही हूँ, गधा प्रेम में है और बाघ की दहाड़ भी बंद हो गई है। तू मर गया, मैं रो रही हूँ। हा हा हा, ये तो ऐसी घटना है कि पेड़ों के पत्तों से लेकर जमीन तक हंसी फूट रही है। मैं भी सोच रही हूँ, गधे को प्रेम में इतना उत्साह कैसे आ गया? क्या उसके कान सूज गए हैं, या वो मुर्गे की तरह थूक रहा है? और बाघ, वो तो सोचता है कि अब से वो बाघ की बजाय बाघी नाम से जाना जाएगा। बंदर आदि आवाज में, यकीन नहीं हो रहा, वो गधा जिसके दांत बाघ की पीठ में चुभते हैं, अब बाघ की बीवी का पीछा कर रहा है। तू मर जा, मैं रो रहा हूँ। हा हा हा, और सुना, बाघ ने तुरंत मन ही मन सोचा, अगर मैं इस गधे को नहीं पकड़ पाया तो मेरी बीवी मेरी नहीं रहेगी। उसकी आंखों में अब शिकार की बजाय प्यार का डर दिख रहा है और गधे की आंखें हंसी से भर गई हैं। गधा बड़ा चढ़ाकर, अरे मैं तो बाघ की बीवी से बस एक दोस्ताना बातचीत कर रहा हूँ। तू मर जा, मैं रो रहा हूँ। हा हा हा, मैं प्रेमी नहीं, गधा हूँ। प्यार तो तेरे जैसे बाघ मालिक का काम है, और मैं तो हंसी का बादशाह हूँ। और क्या चाहिए? जंगल के पंछी भी हंस रहे हैं और मकड़ियाँ भी गधे बाघिन की प्रेम कहानी सुनकर तालियां बजा रही हैं। गधा मुस्कुराते हुए, बाघ रानी, आज तुम्हारी मधुर धुन सुनकर मेरा भी मन गाने को कर रहा है। तुम मरो, मैं रोऊं। हा हा हा, जब तुम हंसती हो तो मेरे पैरों के निशान भी फूलों की खुशबू से महक उठते हैं। मैं सोच रहा हूँ, अगर हम दोनों मिल जाएं तो जंगल को हंसी का साम्राज्य बना देंगे और बाघ अपनी दहाड़ के साथ आसमान से गिर पड़ेगा। बाघ की पत्नी हंसते हुए, अरे बाप रे, गधे के मुंह में चिड़िया की तरह मीठी बातें सुन रहे हो। बाघ कहता था, मेरा खाना कहाँ है? और तुम कहते थे, तुम्हारी मुस्कान मेरे जीवन का गीत है। तुम मरो, मैं रोती हूँ। हा हा हा, मुझे पता है, अगर बाघ को पता चल गया तो वह अपना दाहिना हाथ तुम्हारे गले पर रखकर कहेगा, भाई मेरी पत्नी को छोड़ दो। बाघ मजाकिया अंदाज में दहाड़ता है, गधे, तुम मेरे घर में घुसकर मेरी पत्नी के साथ हंसोगे। तुम मरो, मैं रोती हूँ। दहाड़ता है, अगर तुम नहीं समझोगे तो मैं तुम्हारे आखिरी दिनों की शुरुआत हूँ। मैंने तुमसे कहा था, अगर तुम एक बार मेरा शिकार बन गए तो मैं तुम्हारे दांत तोड़ दूंगा। और तुम इतने गंभीर क्यों हो, ये प्यार का गधा? लोमड़ी आंखें सिकुड़ते हुए, बाघ राजा, थोड़ी ठंड है। गधे के मुंह से, तुम मरो, मैं रोऊं, सुनने से तो अच्छा है तुम्हारी दहाड़। तुम मरो, मैं रोऊं। हा हा हा, लेकिन सच कहूं तो अगर गधा थोड़ा और प्यार करता तो बाघ प्रेमी बन जाता। गधा मुस्कुराते हुए, अरे मैं तो मजाक कर रहा था, पर तुम्हारी दहाड़ सुनकर तो लगता है कि मैं प्रेमी नहीं हूँ, बिल्कुल नहीं। तुम मरो, मैं रोऊं। हाँ हाँ, मैंने सोचा था कि बाघ की पत्नी के साथ चाय पीकर जंगल की शांति बनी रहेगी, लेकिन अगर बाघ ने सुन लिया तो मुझे जंगल से भागना पड़ेगा। बंदर ताली बजाते हुए, हा हा हा, तुम मरो, मैं रोऊं। गधे की प्रेम कहानी सुनने के बाद बाघ की दहाड़ अब जंगल का संगीत बन गई है। हाथी गंभीर स्वर में, सब सुनो, इस प्रेम कांड में हम सबका न्याय होगा। तुम मरो, मैं रोता हूँ। हाँ हाँ, अगर बाघ सचमुच नाराज है तो हमें गधे के लिए प्रेम क्षमा घोषित करनी होगी। लोमड़ी आश्चर्यचकित, गधा इतने दिनों से प्यार में है और बाघ नाराज है। तुम मरो, मैं रोता हूँ। मैं जंगल का पहला गधा प्रेमी हूँ। गधा, तुम मरो, मैं रोता हूँ। मैं बाघ को दिखा दूंगा कि प्रेम की शक्ति सबसे महान है, और मैं बाघ को सिखा दूंगा कि जंगल में प्रेम के लिए हंसी की जरूरत होती है, दहाड़ने की नहीं। सब एक साथ, तुम मरो, मैं रोता हूँ। हंसी से फूट पड़ते हुए, जंगल की यह प्रेम कहानी जितनी अजीब है उतनी ही मजेदार भी है। गधे का प्यार, बाघ की दहाड़ और जंगल की हंसी, ये सब मिलकर जंगल की हंसी का साम्राज्य बनाते हैं।